तो आज हम बात करने वाले हैं ऑल टाइम एलएस सिरप के बारे में। ये सिरप बलगम, खांसी, कफ हो जाना, ये ऑल टाइम सिरप जो एलएस जो काम करती है और बेस्ट कॉम्बिनेशन दवा है। इसमें बेस्ट कॉम्बिनेशन दवा मिला हुआ है एब्रोसल एंड हाइड्रोक्लोराइड गैम्फेनेसिन एंड लेवोसल्बुटामोल सिरप मिला हुआ है। ये बलगम वाले खांसी को या सूखा खांसी काम कर। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।